नमस्कार, मैं सलोनी नांदे और आप देख रहे हैं केसरी उजाला न्यूज। रेशमबाग में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के स्मृति मंदिर में पुलिस द्वारा मॉक ड्रिल हुई। यह मॉक ड्रिल संयुक्त तरीके से एनएसजी स्थानीय पुलिस की थी। ये आतंकियों की हिट लिस्ट में शामिल स्मृति मंदिर में सुरक्षा के लिए हुई है। महल स्थित संघ मुख्यालय के बाद संघ का दूसरा महत्वपूर्ण कार्यालय स्मृति मंदिर है। इसी स्मृति मंदिर क्षेत्र में डॉक्टर हेडगेवार और गुरुजी की समाधि स्थित है। इसी जगह पर संघ के वरिष्ठ अधिकारी रुकते हैं।